बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आमिल हकीम मोहम्मद इरफान। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। हिचकी बंद करने का आसान हल। अगर आपको हिचकी लग जाए, हिचकी लगने की अक्सर वजह होती है कि मैदे में खुश्की होती है। मैदे में खुश्की की वजह से आपको हिचकी आती है, तो इसके लिए ये नुस्खा बहुत कारआमद है। कलवंजी 3 ग्राम, मक्खन हस्बे ज़रूरत। कलवंजी को बारीक पीसकर मक्खन में मिलाकर थोड़ा सा आप खा लें, आधा चम्मच, इंशाल्लाह उसी वक्त आपकी हिचकी बंद हो जाएगी।